والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال قال بعض المشركين وهو يستهزئ إني لأرى صاحبكم يعلمكم حتى الخراء قلت أجل أمرنا ألا نستقبل القبلة ولا نستنجي بأيماننا ولا نكتفي بدون ثلاثة أحجار ليس فيها رجيع ولا عظم رواه مسلم وأحمد حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بعض مشرکین نے مجھ سے مذاق کیا بطور مذاق کے اور استہزاء کے کہنے لگے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو تمہارا یہ صاحب ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دیکھ رہے ہیں یہ آپ کو سکھاتے ہیں تربیت کرتے ہیں حتیٰ کہ استنجا بھی بتاتے ہیں اس طرح کرنا چاہیے اس طرح بیٹھنا چاہیے قل تو اجل میں نے کہا ہاں بالکل صحیح ہے امرنا اللہ نستقبل قبلۃ حضرت نے تو ہم کو یہ بھی حکم دیا کہ ہم قبلے کی طرف رخ نہ کریں پیشاب کے وقت ولا نستنج بأيماننا اور نہ ہم استنجا کریں اپنے دائیں ہاتھ سے ولا نکتفی بدون ثلاثۃ احجار لیس فیہا رجیع ولا عظم اللہ تعالیٰ وارنے نہ کافی تیتی کے جو دعا انشاءاللہ قبول کرنے والا یا رسول اللہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بعض مشرکین نے بطور مذاق کے مجھ سے کہا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو یہ ساتھی ہے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ لوگوں کو سکھاتے ہیں یہاں تک کہ استنجا کا طریقہ بھی بتاتے ہیں میں نے کہا ہاں بالکل صحیح ہے استنجا کا طریقہ بھی بتاتے ہیں اور حضرت نے ہم کو یہ بھی حکم دے دیا کہ جب تم میں سے کوئی آدمی اپنی فراغ ضرورت پوری کرنے کے لیے بیٹھے استنجا کرنے کے لیے بیٹھے پیشاب کرنے کے لیے بیٹھے تو قبلے کی طرف اپنا رخ نہ کرے اور یہ بھی حضرت نے فرمایا کہ دائیں ہاتھ سے استنجا نہ کرے مٹی کا ڈھیلا دائیں ہاتھ سے استعمال نہ کرے طہارت نہ کرے دائیں ہاتھ سے استنجا نہ کرے اور یہ ہے کہ مٹی کے ڈھیلے کم از کم تین استعمال کر لے اور مٹی کے ڈھیلے تو مٹی ہی کے ہونے چاہیے گوبر نہیں ہونا چاہیے لید نہیں ہونی چاہیے نہ ہڈی ہونی چاہیے اس کا ایک جواب تو یہ تھا کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تو غصے ہو جاتے اور اس سے کہتے کہ بدبخت تم اعتراض کرتے ہو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اس طرح سے اس کے جواب دے دیتے تو لیکن حضرت نے ایسا نہیں کیا حکیمانہ جواب دے دیا تو اس کی اس گستاخی کو برداشت کیا اسے کہا بالکل صحیح ہے حالانکہ اس نے تو بطور مذاق کے کہا تھا مذاق کا مطلب یہ ہے کہ استہزاء کیا تھا اس نے حقارت کے طور پر کہ جس شخص کو تم نبی مانتے ہو دیکھو کیسی کیسی باتیں سکھاتے ہیں کہ استنجا یوں کرنا چاہیے اور مٹی اس طرح استعمال کرنی چاہیے اور یہ سب چیزیں اتنا بڑا نبی ہے اپنے آپ کو گویا کہتے کہ میں پورے کائنات کے نبی ہوں چھوٹی بچی چھوٹی چیزیں سکھاتا ہے تو بڑی بڑی چیزیں بتانی چاہیے یہ چیز کیا بتانے کی ہے تو یہ غصہ بھی دلایا اس کو لیکن حضرت نے غصے سے اس کا جواب نہیں دیا اور میں بالکل صحیح ہے سنو اتنا ہی نہیں کہ آپ نے یہی تفصیل بھی بتا دی کہ جب استنجا کر لو تو قبلے کی طرف رخ نہ کرنا اس کا احترام کرنا قبلے کا اور یہ ہے کہ دائیں ہاتھ سے استنجا نہ کرنا جب آپ پانی استعمال کرو تو دائیں ہاتھ سے
नापाकी की जगह को हाथ दाएं हाथ ना लगाना, इधर बाएं हाथ उसके लिए इस्तेमाल कर लेना। इसी तरह आपने हजरत ने फरमाया कि मिट्टी का ढेला इस्तेमाल करना चाहिए, कम से कम 3 ढेले इस्तेमाल करने चाहिए ताकि आदमी पाक हो जाए। और ये भी फरमाया कि मिट्टी के ढेले ही होने चाहिए, उसमें जो है वो गोबर नहीं होना चाहिए, गोबर और लीद इसको इस्तेमाल न करे, और न हड्डी होनी चाहिए। तो हकीमाना जवाब दे दिया, इससे वो लाजवाब हो गया। वो ये चाहता था कि शायद हजरत कुछ तेज़ जवाब दे दें और झगड़ा करने का मौका मिल जाए। वह हजरत ने उसको ये दावत दे दी कि इसमें तो ये तो कमाल है रसूलुल्लाह सम का, जो तुमको ऐब जो चीज़ नज़र आती है वो तो कमाल है, कमाल तो यही है कि आपने ये चीज़ें भी हमको बता दी। वह किसी का मोहताज नहीं रखा, ना हमको किसी यहूदी से पूछने की ज़रूरत, ना किसी नज़ारा से पूछने की ज़रूरत है। ये छोटी छोटी चीज़ें भी अल्लाह के नबी सम को हमको बताई है, और ऐसे नबी की इत्तिबा तो आपको भी करनी चाहिए। यानी मतलब ये है कि ये जो आदाब बताते हैं छोटी छोटी चीज़ें, तो ऐसे नबी का तो इत्तिबा आपको भी करना चाहिए, आपको भी इस्लाम में दाखिल होना चाहिए। ये जवाब दे दिया। तो इसमें तो एक तो ये है कि हज़रत सलमान फ़ारसी ने कितना बर्दाश्त किया। ज़ाहिर सी बात है, हमारे सामने कोई अल्लाह के नबी सम के बारे में ज़रा सी कोई बात बता दे तो हम तो गुस्से हो ही जाएंगे। तो लेकिन हजरत ने बर्दाश्त किया, हकीमाना जवाब दे दिया और वो लाजवाब हो गया। इसके साथ साथ ये भी मालूम हुआ कि जब आदमी इस्तिंजा कर ले तो उसके क्या आदाब है। ये बाब तो बहुत दिनों से चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें इसमें आ भी गई। इसमें ख़ास तौर से एक बात तो ये आई कि अल्लाह नस्तक़बिल क़िबलता, कि जब आदमी इस्तिंजा करने के लिए बैठे तो क़िबले की तरफ रुख करके न बैठे, अपना चेहरा क़िबले की तरफ न करे। ज़ाहिर सी बात है क़िबला है, इसका एहतराम ज़रूरी है, तो उसी की तरफ रुख करके बैठा और आदमी पेशाब कर रहा है। और ये भी फरमाया कि दाएं हाथ से इस्तिंजा नहीं करना चाहिए, क्योंकि दाएं हाथ मोहतरम है, दाएं हाथ से नाक भी साफ़ नहीं करनी चाहिए, दाएं हाथ से कोई गंदगी भी साफ नहीं करनी चाहिए, ऐसे दाएं हाथ से तहारत भी नहीं करना चाहिए, जिसको हम कश्मीरी ज़बान में तहारत कहते हैं, दाएं हाथ उसके लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसके लिए तो क्या है बाएं हाथ इस्तेमाल करना चाहिए। और ये भी फरमाया कि मिट्टी इस्तेमाल कर ले 3 ढेले कम अज़ कम, फिर उसके बाद पानी इस्तेमाल कर ले ताकि खूब पाक हो जाए। और ये फरमाया उसके अंदर जो है रजी, रजी के माने आते हैं गोबर और लीद, ये लीद उसमें अंदर नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि वो तो खुद नापाक है, वो आदमी को क्या पाक करे, मना किया गया। एक रिवायत आगे आएगी उसमें तफसील आएगी कि जिन्नात का एक वफद रसूलुल्लाह सम की खिदमत में आया था और बहुत सारी बातें वहाँ हुई, उसमें एक बात ये भी हुई कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने उम्मत को फरमा दीजिए कि जब वो मिट्टी इस्तेमाल करते हैं तो मिट्टी ही इस्तेमाल कर लें, लीद इस्तेमाल न करें और हड्डी इस्तेमाल न करें, या हड्डी के ऊपर पेशाब न करें। क्यों? कहते अल्लाह ताला ने हमारे लिए रिज़्क रखा है इन चीज़ों में, उसकी तफसील आगे आएगी रिवायत में। तो इसमें एक चीज़ जो आए ख़ास तौर से कि क़िबले की तरफ क्या न करें, मुँह न करें। शायद आपको याद होगा इससे पहले रिवायत आई बुखारी शरीफ के हवाले से, हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला की रिवायत आई बहुत पहले, उसमें फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम के सामने एक मरतबा वाज फरमाया, उसमें बहुत सारी चीज़ें फरमाई, उसमें ये भी फरमाया इज़ा अतैतुमुल ग़ाइत, जब तुम में से कोई शख्स ज़रूरत के लिए आ जाए, फरागत करने के लिए आए, अपनी बशरी ज़रूरत पूरा करने के लिए आए, तो फ़ला तस्तक़बिल क़िबलत वला तस्तदबिरुहा, आपने फरमाया लोगो क़िबले की तरफ न तो रुख करो न तो पुश्त करो, यानी चेहरा भी क़िबले की तरफ नहीं करना चाहिए और पुश्त भी क़िबले की तरफ नहीं करनी चाहिए। यह आपने फरमाया वलाकिन शर्रिकू अव ग़र्रिबू, अलबत्ता या तो मशरिक़ की तरफ रुख कर लो या तो मगरिब की तरफ रुख कर लो, ये आपने फरमाया। अब सवाल है कि अगर हमने मशरिक़ की तरफ रुख कर लिया तब तो पुश्त तो हो ही जाएगी क़िबले की तरफ, या मगरिब की तरफ करेंगे तब तो चेहरा हो जाएगा। असल में मदीना तैयबा के बारे में आपने फरमाया कि मदीना तैयबा में क़िबला जनूब की जानिब में है, किस में? जनूब की जानिब। ज़ाहिर सी बात है आपने फरमाया जनूब की तरफ चेहरा मत कर लो, जनूब की जानिब चेहरा मत कर लो, इसलिए कि काबा तो उसी तरफ को है। शिमाल की तरफ भी चेहरा मत कर लो, शिमाल की तरफ चेहरा करोगे तो जनूब की तरफ पुश्त हो जाएगा, इसलिए आपने फरमाया लेकिन शर्रिक़ू,
कि अगर आपको इस्तिंजा करना है तो अपना रुख किसी तरफ करो, मशरिक की तरफ कर लो या मगरिब की तरफ कर लो। तो मगरिब की तरफ कर लेंगे वहाँ तो किबला है ही नहीं, और मशरिक की तरफ करें वहाँ भी किबला नहीं। तो हम लोगों के लिए क्या है, हम लोगों के लिए है कि हम न मशरिक की तरफ रुख करेंगे न मगरिब की तरफ, हम या तो जनूब की तरफ कर लें या तो शिमाल की तरफ कर लें। इसी कि मदीना तैयबा वालों को काबतुल्लाह आता है कि इसमें जनूब, इसमें जनूब में आता है काबतुल्लाह, और हम लोगों को काबतुल्लाह आता है कि इसमें मगरिब में। लिहाजा हमारे लिए यही हुक्म है कि न तो ये तो आम हुक्म है, चाहे आप कहीं खेत में इस्तिंजा कर लें या घर में वो बना लें फ्लश पॉइंट, जिसको आजकल कहते हैं बैतुल खला, तो उसमें भी है जो फ्लश पॉइंट बना लेंगे तो उसको इस तरह से बनाना चाहिए, या तो उसका रुख जनूब की तरफ हो या शिमाल की तरफ हो, मशरिक़ मगरिब की तरफ ना हो, इसलिए कि या तो सीधे चेहरा हो जाएगा क़िबले की तरफ, इसकी भी ममानियत है, या तो पुश्त हो जाएगी क़िबले की तरफ, इसकी भी ममानियत है। ये हुक्म आपने सहाबे किराम के सामने फरमाया, और सहाबे किराम में सिर्फ एक सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर उनका फतवा ये था कि अगर कोई आदमी सहरा में है, बड़े मैदान में है, तब तो ये हुक्म है, अगर आड़ सामने है या इसी तरह से मकान के अंदर है, किबले और उसके दरमियान में कोई चीज़ आड़ बनी हुई है तो इजाज़त है। लेकिन जाहिर सी बात है इस पर कोई रिवायत हजरत नकल नहीं फरमाई सिवाय एक वाक़े के, वो वाक़े भी यहाँ है, पहले भी आया। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला खुद फरमाते हैं, मैं एक मरतबा अपनी हमशीरा हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ, वो उनकी हमशीरा थी और निकाह में थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मैं जब वहाँ गया, कोई ज़रूरत थी, हमशीरा के यहाँ तो जाना ही है जाहिर सी बात है, तो मैं ऊपर चढ़ा छत के ऊपर। छत का मतलब यह है कि जो मकान था और उसके ऊपर जो है वो एक तरह का वो छत बना हुआ था, जैसे हमारे यहाँ की छत ऐसे तो नहीं होते हैं, प्लेन बना हुआ था जैसे मदीना तैयबा में आज भी होते हैं। अचानक मैंने देखा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त इस्तिंजा फरमा रहे थे एक नंबर का, तो यक़ज़ी हाजतहु, आप अपनी हाजत और ज़रूरत पूरी फरमाते थे, मुस्तदबिरल क़िबलति मुस्तक़बिल शाम। उस वक्त आपका यानी पुश्ते मुबारक तो जानिब क़िबला था और आपका रुख किधर को था, शाम की तरफ था, ये आपने फरमाया, यानी मस्जिद अक्सा की तरफ था, मुल्क शाम की तरफ। बस ये वाक़या है। इस पर हजरत फरमाते थे कि भाई इजाज़त है अगर सामने कोई आड़ हो या पुश्त हो, लेकिन जाहिर सी बात है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के सामने सारे वाक़यात हैं, सारी रिवायतें हैं। ये मुहद्दिसीन का और फुकहा का एक असूल है, जब दो रिवायतें आएंगी जिसमें बज़ाहिर मज़मून मुतज़ाद हो वो देखते हैं कि अब हम तरजीह किस रिवायत को दे देंगे, ये नहीं कि फुकहा को मालूम नहीं। तो हजरत ने फरमाया, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अगर अब्दुल्लाह इब्ने उमर के इस वाक़े को ले लेंगे तब तो उस रिवायत का जवाब ही नहीं, उसका क्या करेंगे। आपने साफ फरमाया लोगों के सामने कि क़िबले की तरफ न तो चेहरा कर लो न तो पुश्त कर लो, और ये भी फरमाया देखो मशरिक की तरफ रुख करना या किसकी तरफ, मगरिब की तरफ रुख कर लेना। आप तो साफ फरमाया, तो कौली रवायत है, क्या है कौली, और वो एक वाक़या है। वाक़या का मतलब क्या है, अगर हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ऊपर न चढ़ गए होते तो ये वाक्य किसको मालूम होता, किसी को भी नहीं मालूम होगा। ये कानून थोड़े बनेगा, कानून तो वो बनेगा जो आपने मिंबर के ऊपर उम्मत को सिखाया और समझा दिया। इसलिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि किसी भी हाल में जो है किबले की तरफ न तो रुख कर सकते हैं न तो पुश्त कर सकते हैं। इसलिए कि रिवायत तो साफ है, बुखारी शरीफ की रिवायत है, मुस्लिम की भी रिवायत है, मुत्तफ़ालक की रिवायत, एक ही नहीं कई रिवायतें हैं। फिर यह भी है कि आप तो अचानक ऊपर चढ़े, ऐसे मौके पर आदमी जल्दी वापस उतरता है, वहीं बैठता रहता है। भाई आप अचानक जाएंगे कहीं आपने देखा कोई इस्तिंजा कर रहा है तो आप वहीं देखते रहेंगे नहीं, आप फौरन अपनी निगाहों को बचा के वापस आएंगे कि मुझे इस वक्त इधर नहीं आना चाहिए था। तो देखते ही वापस आए अब्दुल्लाह इब्न उमर, वो एक वाक़या है। चलो ठीक है, सही मानेंगे बिल्कुल ऐसा ही था जैसे हजरत ने देखा, अब्दुल्लाह इब्न उमर ने देखा। अवलन तो मुमकिन है कि अंदाज़ा भी सही नहीं हो, जल्दी देखा वापस उतरे, चलो 100% सही भी कहेंगे, हो सकता है ये अल्लाह के नबी उनकी खसूसियात हो, हमारे लिए अलग हुकुम के लिए अलग हुकुम है। सवाल क्या ऐसा हो सकता है उम्मत के लिए अलग हुकुम के लिए बिलुम, ऐसे बहुत सारे वाक़यात हैं, उम्मत के लिए अलग हुकुम है, रसूलुल्लाह के लिए क्या है अलग हुकुम है। बुखारी शरीफ में रिवायत है, कितनी जगह है, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से भी रिवायत है, दूसरे सहाबा से भी है कि
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स सो जाए, लेट कर सो जाए या टेक लगा कर सो जाए, बावजू था, उसके बाद अगर नमाज पढ़ना चाहे तो नया वजू बनाना पड़ेगा। और हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बहुत मर्तबा देखा आप फजर की सुन्नतें पढ़ने के बाद आराम फरमाते हैं, सो जाते हैं, जब नमाज का वक्त होता है तो हज़रत बिलाल हबशी रज़ियल्लाह ताला अन्हु आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और नमाज पढ़ाने के लिए आपको बुलाते हैं कि हज़रत तशरीफ़ लाइए, नमाज पढ़ाइए, और आप बिल्कुल सोए हुए रहते हैं। और ये नहीं कि सिर्फ लेट गए, रिवायतों में आता है कि जब आदमी सो जाता है तो एक आवाज़ आ जाती है, है? तो वो आवाज़ बराबर आ जाती थी, जिसको हम कश्मीरी ज़बान में अपनी ज़बान में खरख कहते हैं, हल्का फुल्का, एक हसीन और जमील ऐसा। तो लेकिन आप आ जाते हैं और नमाज़ पढ़ाते हैं, हज़रत इसकी क्या वजह है? देखिए आपने क्या फरमाया, आपने फरमाया तनाम आईना है, क्या वाला नाम कल्बी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, मेरी आंखें सो जाती हैं, चश्मानी मुबारक सो जाती हैं, लेकिन दिल मुबारक मेरा जागता रहता है, नींद से मेरा वजू नहीं टूटता, नींद से मेरा वजू नहीं टूटता, आप लोगों का टूटता है। तो मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लम की एक खसूसियत है, आपको वजू नहीं टूटता था सोने से, और हम लोगों का वजू टूट जाता है, लिहाजा हमें कोई उस वजह से हो जाएगा तो वजू दोबारा करना पड़ेगा। यह आपने फरमाया, मालूम है कि खसूसियत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसी तरह से खसूसियात हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। स्वामी विशाल आप रखते थे, उम्मत को मना फरमाया, स्वामी विशाल का मतलब यह है कि सहरी खाली, कई दिनों तक फिर इफ्तार नहीं किया, एक दिन के साथ दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, मिलाते गए। स्वामी विशाल उम्मत को मना फरमाया, तुम ये स्वामी विशाल मत रखो, फरमाया कि उम्मत के गुरबा की मदद कर लो, ज़कात देकर, सदक़ात देकर, लेकिन साथ में भी फरमाया कि मेरे आल के लिए सदका और खैरात खाना मना है। क्या है यह? माल का मैल कुचैल है, अगर इन्हें, अगर मेरा, मेरे ख़ानदान का, मेरी ज़ुर्रियत का कोई शख्स गरीब होगा तो उसको ज़कात मत दे, उसको ज़कात हदाया दे सकते हैं, उसको हदिया दे सकते हैं, इस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मुमकिन है ये खसूसियात में से हो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसी तरह से आपने ऊँट के ऊपर जो है वो तवाफ़ किया, आज कोई आदमी जाएगा कि ना मैं भी तो ऊँट लेकर तवाफ़ कर लूँगा, तो जाहिर सी बात है ऊँट लेकर तवाफ़ कैसे करेगा? एक शख्स गया, उसने कहा मैं भी तवाफ़ कर लूँगा, सुन्नत है। जब वहाँ तवाफ़ करने के लिए गया तो उसकी ऊँटनी ने वहाँ पेशाब भी किया, मंगनियाँ भी की, सारा मताब ख़राब हो गया। लोगों ने कहा यार ये तूने क्या कह रहे हैं, तो मैंने तो सुन्नत पर अमल किया था। उन्होंने कहा वो तो खसूसियत थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब तक आप ऊँटनी पर तवाफ़ करते रहे तो तब तक जो है वो ऊँटनी ने पेशाब पाकाना नहीं किया। असल में वहाँ अल्लाह के नबी को वो दिखाना था, वरना तवाफ़ी ज़ियारत आपने ऊँट के ऊपर नहीं किया, इसको भी ध्यान में रखिए। हाँ आपने यो नफली तवाफ़ की तो गुंजाइश थे, और जब आदमी बीमार हो वगैरह हो, लेकिन तवाफ़ी ज़ियारत, तवाफ़ी अलविदा आपने क्या किया? पैदल किया। तो असल में आपको बता दिखाना भी था उस वक्त एक मौके के ऊपर। तो बहरहाल बहुत सारी चीज़ें जो खसूसियात हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो वो आप ही के साथ मुतलक रहेंगी। ऐसे कुरान पाक में है कि चार निकाह कर सकता है उम्मती, पाँचवीं की इजाज़त नहीं, लेकिन देख लीजिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने निकाह थे, 11 निकाह थे। आपको अल्लाह ने पाबंदी नहीं लगाई कि आप चार के बाद पाँच नहीं कर सकते। इसी तरह से कुरान पाक में एक आयत है, उसमें यह है कि अगर कोई खातून आए और अपने आप को बख्श दे अल्लाह के नबी सम के, अपने नफ्स को बख्श दे, इन वहबत नफ्सा लिन नबी इन अरादन नबी अयस्तन की हा खालिसत अल्लाह मिन दुनिल मुमिनीन, ये साफ है कि वो आ जाए कोई बगैर शर्त शरूत के आपके निकाह में आना चाहें, और फरमाया इन अरादन नबी अयस्तन की हा, अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी चाहें उनसे निकाह करना, उसकी इजाज़त है, खालिसत अल्लाह। लेकिन ये हुक्म सिर्फ आपके लिए, मिन दुनिल मुमिनीन, मुमिनीन के लिए हुक्म नहीं है। तो बहरहाल इस रिवायत को कानून नहीं बना सकते। क्या क्या हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने देखा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक के छत के ऊपर चढ़े हुए थे, और आप उस वक्त इस्तिंजा फरमा रहे थे, और आपका चेहरे मुबारक और रुख जानिब शाम था, और उस वक्त जो है वो पुष्ट हो जाती है किसकी तरफ, क़िबले की तरफ। तो इस रिवायत को अगर हम कानून बनाएंगे तो उस रिवायत के साथ ये टकरा जाएगा सारी रिवायतों के साथ। इसलिए अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के फतवा को जो है बहुत सारे हजरात ने नहीं लिया, फरमाया कि हजरत का तो अपना इज्तिहाद है, इसलिए इसको कानून नहीं बना सकते। कानून तो वही है जो अल्लाह के नबी सुने सब लोगों के सामने फरमाया। आपने ये नहीं फरमाया कि ठीक है पुष्ट कर लो, किबले की तरफ रुख न करना, वरना ये क्यों फरमाते आप
साफ फरमाया फला तस्तकबिलु अलक़िबलता, क़िबले की तरफ अपना चेहरा न करना, वला तस्तदबिरुहा, और क़िबले की तरफ ने कुछ भी न करना, वलाकिन शर्रिकु अव गर्रिबु, वलेकिन या तो मशरिक की तरफ क्या कर लो, अपना रुख करो इस्तिंजा के वक्त, या तो मगरिब की तरफ। ये तो साफ रिवायत है और मजबूत रिवायत है। ये रिवायत बुखारी शरीफ में भी और मुस्लिम शरीफ में भी है, और ये कौली रिवायत है। क्या कौली रिवायत ज़्यादा मजबूत होती है फैली रिवायत के मुकाबले में, इसलिए कौल का तो सब ने सुन लिया, लेकिन फैली रिवायत में एहतमाल बहुत हो सकते हैं। और वह रिवायत तो नहीं है, एक ऐसा वाक़ है जो इतफाक़न हुआ, जाहिर हुआ, और अगर अब्दुल्ला इब्न उमर वहाँ तशरीफ़ न ले जाते तो किसको मालूम होता, किसी को भी मालूम नहीं होता। तो मालूम यह हुआ कि अगर उम्मत को यही बताना मकसद होता तो मिंबर शरीफ पर आकर आप साफ हुक्म फरमाते उम्मत को कि भाई आप किबले की तरफ रुख न करना, अलबत्त पुष्ट कर सकते हैं, लेकिन आपने ऐसा नहीं फरमाया। इसमें बहुत कोताही होती है। क्या कोताही होती है, आपने भी देखा होगा बहुत सारे लोग जो है वो खेतों में इस्तिंजा कर लेते हैं, दूसरी जगहों पर इस्तिंजा कर लेते हैं, सड़क के किनारों पर बैठते हैं, लेकिन ये ख्याल नहीं रखते हैं कि उनका पुष्ट अक्सर बेशतर किसकी तरफ हो जाता है, किबले की तरफ। और बाज़ लोग तो हद कर लेते हैं, वो तो किबले की तरफ बिल्कुल ही पेशाब कर लेते हैं, उसकी तो किसी ने इजाज़त ही नहीं दी, किसी ने उसकी इजाज़त नहीं दी कि किबले की तरफ रुख करके आदमी क्या कर ले, पेशाब कर ले, खास तौर से खेतों में है और रास्ते चलते चलते, तो चूँकि मालूम ही नहीं मसला, तो इस वजह से ऐसा हो जाता है। तो बहरहाल ये मसला आ गया, तो इसलिए ख्याल होना चाहिए, ये ऐसा नहीं करना चाहिए। और इसमें और भी चीज़ें आई, दाएं हाथ से इस्तिंजा करना, ये तो इसकी तफसील तो पहले भी आ गई कि दाएं हाथ से इस्तिंजा नहीं करना चाहिए, मना किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न हसना फरमाते हैं, खरज अलैना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफी यदिही अद्दरका फवदअहा थुम्म जलसा फबाल इलैहा फकाल बअदुहुम انظروا إليه يبول كما تبول المرأة فسمعه النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فقال ويحك أما علمت ما أصاب صاحب بني إسرائيل كانوا إذا أصابهم البول قرضوه بالمقاريض فنهاهم فعذب في قبره رواه أبو داود وابن ماجه یہ ایک واقعہ ہے یہ حضرت عبد الرحمن بن حسنہ ये फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा हमारे पास तशरीफ लाए, वफी यदिही अद्दरका, आपके दस्ते मुबारक में एक ढाल थी। ढाल क्या चीज़ है, जंगों के अंदर उधर से तीर आया, तलवार किसी ने मारी तो अपना बचाव करने के लिए एक हाथ में ढाल रहती थी। वो ढाल मुख्तलिफ चीज़ों की बनी रहती थी, चमड़े की बनी रहती थी, चमड़े के अंदर से कभी लकड़ी भी लगा लेते थे, दूसरे चीज़ों की भी होती थी और वो मजबूत भी होती थी, ताकि अगर उधर से तीर आ जाए या कोई तलवार से हमला करे तो इधर से उसको क्या कर लिया जाए, बचाव किया जाए। आप इसको इस तरह समझेंगे जैसे आजकल पथराव के ज़माने में जो पुलिस वाले वो एक तरह का वो हाथ में रख लेते हैं, शील्ड है, शील्ड रख लेते हैं। पहले तो वो लकड़ी का बना रहता था, आज तो वो दूसरी चीज़ का है, वो गोया फाइबर ग्लास के कबील से है, वो रख लेते हैं। वो यही है कि उधर से पत्थर आया तो ये हिफाजत कर लेते हैं, बस यही मान लीजिए ढाल है ये ढाल। अब उस जमाने में ढाल की वो किस तरह चाल होती थी और क्या हो जाता था, तो जाहिर सी बात है कि वो लेदर की भी हो जाती बनाई जाती थी, उसमें और भी चीज़ें लगाई जाती थी मजबूती के लिए। तो आपके दस्त मुबारक में ढाल थी, तो आप उस वक़्त आपको तकाजा हुआ इस्तिंजा का, आप ज़रा दूर तशरीफ ले गए थोड़ा दूर, और सामने आपने ढाल को रखा और उसकी तरफ आपने अपनी ज़रूरत पूरी कर ली, उसके बाद आप मिट्टी वगैरह इस्तेमाल करके आप आए। तो ये बाज़ लोगों ने ये देखा, क्योंकि यहूद बहुत होते थे वहाँ, ये लोग एतराज़ करते थे बात पर। देखिए क्या एतराज़ किया, फ़क़ाल बाज़ुहुम, तो बाज़ बदबख्तों ने कहा उन्ज़ुरू इलैही यबूल कमा तबूल अलमरअ, कहने देखो इसकी तरफ, इस शख्स की तरफ देखो, इस तरह से इस्तिंजा करते हैं, पेशाब कर लेते हैं जैसे औरत जैसे, ये क्या मतलब है। असल में अहले अरब जो है हया नाम की कोई चीज़ उनके यहाँ थी नहीं इस्लाम से पहले, इसलिए ये कोई नहीं, आप देख रहे हैं वो खड़े खड़े का पेशाब कर लेगा, उसमें क्या है, कोई वो हर्ज नहीं। अलबत्ता जो उनमें औरतें होती थी वो ज़रा सा पर्दा कर लेती थी। तो चूँकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर बाहया तो कायनात में कोई आया ही नहीं, इसका तो हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते,
यानी अल्लाह के नबी सम का हया का तस्वर करना भी हमारे बस में नहीं हो ही नहीं सकता। आपके चलने में हया, आपके बात करने में हया, अल्लाह अकबर। तो जाहिर सी बात है आपने भी अपने सामने एक ढाल रखी, एक ढाल रखी और गोया आपने एक आड़ बनाया उसको। तो यह चीज तो यहूद ने कहा ये इसकी क्या जरूरत थी, ये तो बिल्कुल पर्दा कर रहे हैं, ऐसे जैसे मस्तूरात हैं, जैसे औरतें हैं, औरतों को तो पर्दा करना ही पड़ता है, ये तो मर्द हैं। मतलब है कि जैसे और मर्द इस्तिंजा कर लेते हैं खुल्लम खुल्ला, ऐसे करना चाहिए। तो ये उन्होंने गोया के एक एतराज किया। तो ये बात सुन ली अल्लाह के नबी, सुन किसी तरह से पहुंच गई आप तक ये बात। आपने फरमाया वाह हक, फरमाया अफसोस तुम पर, क्या अफसोस तुम लोगों पर। यह बनी इसराइली था यहूदी, अमा आलिम था, यह बात आपको मालूम है क्या कि उस बनी इसराइल का हाल क्या हुआ था। बनी इसराइल का हाल क्या था, कहते कानू इजा असाबुम बाउलू, जब उनके कपड़ों पर पेशाब लग जाता था तो हुर को हुक्म था कैंची से आकर वही से काट लो, कैंची से लगा वही से काटना, जी वही से काटना पड़ता था। करजू बिल मकारीज, मकारीज मिकराज उठा के कैंची उठा के उसको काटते थे। तो उसमें एक शख्स ने कहा अरे भाई ये काटने की जरूरत नहीं है, काटने की जरूरत छोड़ दो, कोई मसला नहीं है, इसमें तो मशक्कत है। फनाहा हूं, जब वो आदमी मर गया तो इस बात पर पकड़ हुई, इस बात पर फौज जब फी कब्र ही, तो उसको कब्र में अजाब दिया गया। आपने फरमाया कि यह वाकया आपको मालूम है कि आप बनी इसराइल के हुक्म में क्या था, अगर कहीं क्या लग जाए, पाखाना लग जाए, पेशाब लग जाए, गंदगी लग जाए कपड़े में, तो धोने से पाक नहीं, बल्कि उसी से को क्या करना पड़ता, काट लो फिर उसमें जब दूसरा वो लगा लो, पैबंद लगा लो ऊपर। फरमाया कि अल्लाह के बंदे आपके यहाँ तो इतना सख्त हुक्म था, सख्त हुक्म था, और उस पर एक आदमी ने मना किया था कि ऐसे करने की जरूरत नहीं है, तो उस पर तो उसको अजाब आ गया। और हमारे यहाँ ऐसा मुश्किल अहकाम भी नहीं है, अलबत्त तो पर्दे की तो, पर्दे का तो हुक्म है, पर्दे का तो हया का तो हुक्म है, ये हया तो बहुत अच्छी चीज़ है, और आप इसी से गोया मना कर रहे हैं। गोया आपके कहने का मतलब यह है कि हया करने की कोई जरूरत नहीं है, जिस तरह से जो चाहे कर लो, पेशाब कर लो। आपने फरमाया ये बात बहुत बड़ी है, तुमने ये क्या बात बता दी, इसकी वजह से तुम्हें अजाब हो जाएगा, अगर वैसे मरेगा तो वैसे ही अजाब हो ही जाएगा, बदबख्त यहूदी है। लेकिन इस बात से खास तौर से अलग से तौबा करनी पड़ेगी कि ये तो हया वाली चीज़ है, इसे जो हया वाली चीज़ है उससे आदमी किसी को मना करेगा तो अजाब में गिरफ्तार होगा। इससे मालूम हुआ कि अगर कोई शख्स इस्लाम के किसी हुक्म पर अमल करता है, किसी सुन्नत पर अमल करता है, और लोग उसको उससे क्या करते हैं, रोक टोक कर लेते हैं, वो रोक लेता है, इसकी आज ज़रूरत नहीं है, आज सुन ये छन क्यों छन, ये ज़रूरी, इस तरह से उसको समझना चाहिए कि ज़रूर इस पर पकड़ होगी, ज़रूर इस पर, जैसे बनी इसराइल के उस शख्स पर पकड़ होगी। तो आपने फरमाया अफसोस तुम पर, अफसोस तुझ पर, क्या तुमको ये बात नहीं पहुँची, यानी कि आप इस बात को जानते हैं कि बनी इसराइल को जब पेशाब लग जाता था तो वो उसको कैंची से काटते थे, तो एक शख्स ने उनको रोका तो उस शख्स को कब्र में क्या कर दिया गया, अजाब दिया गया। तो बहरहाल इस हदीस पाक में एक तो ये फरमाया जब आदमी पेशाब कर लेगा तो एक तो छींटों से बचने का अहतमाम करे, क्या करे, छींटों से बचने के अहतमाम, क्योंकि यही तो फरमाया कपड़ा काट देना पड़ता था, तो हमको बचने का अहतमाम करना चाहिए। दूसरा ये है कि पर्दे का अहतमाम होना चाहिए, पर्दे का अहतमाम, हाँ बेहद इस तरह से जिसमें बेहयाई हो, इसीलिए लिखा है कि सड़क के किनारों पेशाब नहीं करना चाहिए। हमारे बहुत सारे लोगों को आदत होती है पेशाब कर लेंगे सड़क के किनारे पर, आप मिट्टी सुखा रहे हैं, ऊपर से फेरन लगा हुआ है, आप दूसरा आदमी आ रहा है अस्सलाम वालेकुम, सुना माफ था क्या था, अब उनको क्या मालूम है ये पेशाब के पेशाब सुखा रहा है, तो फिर उधर मुँह करना चाहिए, दूसरी तरफ को रखना करना चाहिए। और आम रास्तों पर पेशाब करने से ममानत भी है, ऐसे कि आम रास्ते जो चलने फिरने के हैं उसमें बदबू जब आ जाएगी तो उसकी वजह से लोगों क्या होगी, होगी। और वो रिवायत पीछे आ भी चुकी है, मुमकिन है आगे भी आ जाए, जिसमें आपने फरमाया लानत के कामों से बचो, क्या साहब किराम ने अर्ज़ किया कि लानत के काम क्या क्या हैं, फरमाया कि लोग जहाँ चलते फिरते हैं वहाँ रास्ते में जाकर बैठ के पेशाब कारखाना कर लेना, फरमाया ये काम लानत के काम है, इसलिए कि लोग जब चलेंगे तो उनको तकलीफ हो जाएगी, उनके कपड़े गंदे हो जाएंगे, उनके पैर गंदे हो जाएंगे, और वो लोग खुद लानत करेंगे, लानतान करेंगे उन लोगों के ऊपर, कहेंगे जिसने ये सड़क क्या गंदा की। तो बहरहाल ये रिवायत आई, आगे वही रिवायत है अब्दुल्लाह बिन उमर की कि उनका अपना इज्तिहाद था, वो इस पर अमल करते थे, लेकिन इसको फुकाहे किराम ने आम कानून नहीं बनाया, खासतौर से हनफ ने फरमाया ये कानून नहीं बन सकता। ये एक वाकया है। हज़रत मरवान असफ़र एक ताबाई हैं रहमतुल्लाह ताला अलैह, बाज़ हज़रात ने फरमाया मरवान असफ़र ये एक सहाबी हैं, एक वो मरवान वो तो अलग है, मरवान असफ़र एक नाम के तो कई कई होते हैं ना,
फरमाते हैं राय तो इब्न उमर अना खराहलतहु, तो मैंने हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर को देखा एक जगह आपने अपने ऊँट को बिठाया मुस्तकबिल क़िबला सुम्मा जलसा यबूल इलैहा, फिर आपने पेशाब कर लिया ऊँट सामने रखा हुआ था, तो मैंने जब देखा कि ये तो क़िबले की तरफ ऊँट बिठाए हुए इस्तिंजा कर रहे हैं, फ़क़ुल्तु या अबा अब्दुर्रहमान अलैसा क़द नुहिया अन हाज़ा,